जय जगन्नाथ। आज आम हाकुटीर घरोई उपचार विषय जानिबा। हाकुटी हेउथिले आपण माने ठंडा पानी 2 ग्लास पियंतु, नहेले आपणको गोड़र बुढ़ा आंगुठी नखरे खाइबा चून लगाई दियंतु। देखिबे एथिरु आपनकु मुक्ति मिली थाए। नहेले अल्प समय आपणकर निश्वास देह भितर रखंतु ओ हठात ताकू छाड़ी दियंतु। एहा द्वारा मध्य हाकुटीरु रक्षा पाई परिबे। विभिन्न रोग और आध्यात्मिक विषय जानिबा पई आम चैनल को सब्सक्राइब करंतु। जय जगन्नाथ।